बच्चों, फिर से हम आपके लिए लेके आ गए हैं एक मजेदार से वीडियो। जैसे कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि यहाँ पर हम एक यूनिक सा कलर करेंगे, तो आज यहाँ पर हम एक यूनिक कलर लेके आए हैं जो हम यहाँ पर इस जगह पे करने वाले हैं। बच्चों, उसी के साथ हम एक और कलर लेके आए हैं। बच्चों, ये हम लेके आए हैं वो कलर और एक हमारे पास कलर उस दिन थोड़े से आउटलाइन सही नहीं थी, इसलिए हम यहाँ कर लेते हैं ब्लैक कलर की आउटलाइनिंग। और यहाँ पर भी हम थोड़ा सा सर्कल सही कर लेते हैं। यहाँ पर भी हम थोड़ी सी चीजें सही कर लेते हैं। बच्चों, इसी के साथ हमने सारा कुछ सही कर लिया है। अब हम इसके अंदर कौन सा कलर करेंगे? ब्लू कलर। कौन सा कलर? ब्लू कलर। चलो बच्चों, करते हैं फिर। कौन सा कलर? ब्लू कलर। बच्चों, हम सीखते हैं कलर्स में और हम आपको बताएंगे ये कौन सी चीज है अगली वीडियो में। अगली वीडियो में नहीं, हम इसी वीडियो में है। बच्चों, ये है ऑरेंज कलर, ये है हमारे पास ब्लू कलर, ये है येलो कलर, ये कौन सा कलर है बच्चों? आप हमें बताओ कि आप ये कौन सा कलर है। और ये जो है ये है जेसमीन। बच्चों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना। बाय बाय। आपको हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।